हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त राकेश सांकला फिर से पेंटिंग के एक नई वीडियो के साथ में आया हूँ। आई होप आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले इस चैनल को। और मैं एक बात बता दूं कि ये मैंने पेंटिंग एक दिल्ली वेरिएशन मोमोज है वहाँ के आउटलेट के लिए बनाई थी और मैंने रोड स्ट्रीट पे बनाया था। तो आई होप आपको पसंद आएगा। तो आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए अपन वीडियो स्टार्ट करते हैं।